फ्रेंड्स, मैं हूं पूर्णिमा। स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाएंगे सर्दी खांसी से बचने के लिए होम रेमेडीज़ काढ़ा, जिसे आप पी के सर्दी खांसी को आसानी से दूर कर सकते हैं। तो अगर हम मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे होम रेमेडीज़ काढ़ा। तो काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए अदरक, इलायची, तेज़पत्ता, काली मिर्च पाउडर, गुड़, लौंग और तुलसी की पत्ती। तो चलिए फिर हम बनाना स्टार्ट करते हैं। कुटनी का आप यूज़ करेंगे और इसमें डालेंगे इलायची, तुलसी पत्ती, अदरक, लौंग, सबको कूट देंगे। अब एक रस हो चुकी है। हमें एक ऐसे पतीले का ज़रूरत पड़ेगा। मैं चाय बनाने वाले पतीले का यूज़ कर रही हूँ। अब इसमें मैं 1 कप काढ़ा बना रही हूँ, तो इसमें हम 1.5 कप पानी डालेंगे। 1 कप ठीक है, और ये आधा 1.5 कप पानी डाल देंगे। इसको इतना पकाना है कि ये 1 कप बन जाए। तो हम अच्छे से क्रश कर चुके हैं। अब इसको हम इसी पानी में डाल देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी पानी जो उबल रही है, इसमें हम क्रश हुआ को डाल देंगे। सबको डालने के बाद इसमें डालेंगे तेज पत्ती को, और इसमें डालेंगे गुड़ को, और डालेंगे इसमें काली मिर्च पाउडर को। मेरे पास पाउडर था, मैं पाउडर का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास पाउडर नहीं है तो आप इसको क्रश करके डाल सकते हैं। अब इसको इतना पकाना है कि ये 1.5 कप से 1 कप बन जाए। इसको पकने के लिए कम से कम 15 मिनट की ज़रूरत पड़ेगी। हाई फ्लेम में इसको पकाना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी काढ़ा जो है बन के तैयार हो गई है। अब इसको हम छान लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी होम रेमेडीज़ काढ़ा बन के तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो मेरी वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना, और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।